Good morning, children. This is my fourth video of chemical kinetics. In this video, you are going to learn rate law expression, rate constant, and order of reaction. Rate law expression, rate constant, and order of reaction. If you have not studied rate of reaction, factor affecting rate of reaction, then you may see my first, second, and third video. In three videos, I have explained all these things in detail. Now, here you see rate of reaction as per law of mass action and as per rate law expression. Let us consider a general reaction. AA plus BB, it gives CC and DT. ये कहने की जरूरत नहीं है कि स्मॉल ए बी सी डी क्या है, इससे पहले क्लास में बता चुके हैं. ये स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट ऑफ ए, स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट ऑफ बी, स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट ऑफ सी एंड द स्मॉल डी इज स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट ऑफ डी. स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट मीन्स द नंबर दैट इज यूज्ड टू बैलेंस ए केमिकल रिएक्शन. दिस इज कॉल्ड स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट. Here, law of mass action. I have given you the idea that rate law, how it was given earlier, and now how it is at present. Rate of chemical reaction was studied by Goldberg and Weiss in 1867. According to him, the rate of reaction, or what means rate of reaction? Rate of reaction is directly proportional to concentration of reactant raised to the power present as stoichiometric coefficient of reactant only. This is 100% wrong. ये अभी तक पूरा पूरी ये गलत है. According to This is theoretical quantity. ये theoretical है. According to him, this is not theoretical. This is experimental. But according to Goldberg and Weiss, this is theoretical quantity. And as per him, the rate of reaction directly proportional to concentration of A raised to power A. Concentration of B raised to power B. According to him, rate equal to K, concentration of A to power A, concentration of B to power B. And A and B is called order, and K is the rate constant or velocity of constant. According to him. But it is seen that rate of reaction will depend on concentration of A raised to power A is not 100% true. It may not be equal. According to rate law expression, the rate law given by Goldberg and Weiss is modified. According to him, rate law expression is the expression in which rate of reaction is expressed in terms of molar concentration of reactant raised to some power which may or may not be equal to a stoichiometric coefficient of reactant present in the balance equation. Actually, it is 100% experimental.
rate of reaction R is proportional to concentration of A to power X, concentration of B to power Y. Here X and Y may not be equal to as per stoichiometric coefficient. ये इसका इक्वल हो भी सकता है और नहीं भी होगा इक्वल होगा। अब प्रश्न आता है कि हम ये कैसे समझेंगे कि कब इसका इक्वल होता है कब इसका इक्वल नहीं होता है। इसके लिए 100% हम लोग एक्सपेरिमेंट करते हैं, इसके लिए हम लोग एक्सपेरिमेंट करते हैं। अब देखो एक्सपेरिमेंट करते कैसे हैं, मैं इसको उठा रहा हूँ। मान लो कंसंट्रेशन ए, हम जानते हैं जब ए को जब ब्रैकेट में हम लिखते हैं इसको बोलते हैं कंसंट्रेशन ऑफ ए, एंड दिस इज कॉल्ड कंसंट्रेशन ऑफ बी, एंड दिस इज कॉल्ड रेट ऑफ रिएक्शन। अब एक्सपेरिमेंट करते कैसे हैं, देखो एक्सपेरिमेंट वन, इसमें किसी एक रिएक्टेंट के कंसंट्रेशन को कांस्टेंट रखते हैं और दूसरे को हम लोग चेंज करते हैं, उसके आधार पर उसका रेट निकालते हैं। फिर सुनो, जो कंसंट्रेशन किसी एक को हम लोग कांस्टेंट रखते हैं और दूसरे के कंसंट्रेशन को चेंज करते हैं और रेट निकालते हैं। मान लीजिए कंसंट्रेशन ऑफ ए शुरू में ए है और ये बी है, इसको हम 2 times कर दिए, मतलब 2 into कंसंट्रेशन ऑफ ए कर दिए, और ये क्या है, ये कांस्टेंट है, कांस्टेंट मतलब इसको हम चेंज नहीं किए, उसके बाद हम रेट निकाले, तो रेट इसका हो गया 2 into R। मान लीजिए इसको हम सिंपल में R हम लिख रहे हैं, 2 into R। इन नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट V को फिर से कांस्टेंट रखे हुए हैं, इसको 3 times कर दिए, इसको 3 times कर दिए, अगेन ये कांस्टेंट है, ये हो गया 3R। इसको हम 4 times कर दिए, ये कांस्टेंट है, ये हो गया 4R। इससे क्या स्पष्ट है, जो रेट ऑफ रिएक्शन कंसंट्रेशन ऑफ ए पर डायरेक्ट डिपेंड होता है, इसका मतलब हुआ जो रेट प्रोपोर्शनल टू कंसंट्रेशन ऑफ ए टू पावर 1, कंसंट्रेशन ऑफ ए टू पावर 1। अब देखो एक्सपेरिमेंट टू इसमें क्या किए, हम कंसंट्रेशन ऑफ ए को हम कांस्टेंट रखते हैं, ये हमारा कांस्टेंट है इसका कंसंट्रेशन। अब हम बी को हम चेंज कर रहे हैं, इसको चेंज कर दिए हम 2 into कंसंट्रेशन ऑफ बी, इसको हम 2 times कर दिए, तो रेट हो गया 4 times, ये हो गया 4R। नेक्स्ट में फिर इसको हम कांस्टेंट किए और इसको फिर हम चेंज किए, अब 2 times नहीं, अब हम 3 times किए, इसको हम 3 times किए, तो ये हो गया 9R, 9 times रेट ऑफ रिएक्शन। इन नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट फिर इसको कांस्टेंट किए, इसको कर दिए हम 4
कंसंट्रेशन ऑफ बी फोर टाइम्स, ये हो गया 16R। तो इस तीनों डेटा को ध्यान से देखो, क्या यह स्पष्ट नहीं हो रहा है जो रेट ऑफ रिएक्शन डिपेंड्स अपॉन कंसंट्रेशन ऑफ बी टू पावर टू, बी का एक्सक्वायर, मतलब रेट ऑफ रिएक्शन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू कंसंट्रेशन ऑफ बी टू पावर टू। अब इस दोनों को हम कंबाइंड करेंगे, इस दोनों को कंबाइंड करेंगे, अगर दोनों को हम कंबाइन करेंगे तो उसको हम लिख सकते हैं जो रेट ऑफ रिएक्शन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू कंसंट्रेशन ऑफ ए टू पावर वन कंसंट्रेशन ऑफ बी टू पावर टू, इसी को बोलते हैं कि एक्सपेरिमेंटल क्वांटिटी। ये हम एक्सपेरिमेंट से निकाले हैं, जबकि गोल्डबर्ग और वेस्ट साहब बताए थे रेट ऑफ रिएक्शन में कंसंट्रेशन ऑफ ए के पावर को हम ए लिखेंगे और बी के पावर को हम स्मॉल बी लिखेंगे, लेकिन रेट और एक्सप्रेशन बताया तो ये एक्सपेरिमेंट से निकाल सकते हैं, इसके लिए और कोई शॉर्टकट प्रोसेस नहीं है। अब अगर हम प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट को चेंज करते हैं तो आप जानते हैं, एक बार पीछे चेंज कर दो रिएक्शन को, सपोज ए चेंज कर रहा है प्रोडक्ट में, तो हम जानते हैं कंसंट्रेशन ऑफ रेट ऑफ रिएक्शन इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू कंसंट्रेशन ऑफ ए और इज इक्वल टू के इनटू कंसंट्रेशन ऑफ ए, के को बोलते हैं रेट कांस्टेंट और वेलोसिटी कांस्टेंट। अगर यहां पर हम प्रोपाइल फॉर्स में अगर बी दिए गए हैं तो बोलेंगे कंसंट्रेशन ऑफ बी, ये हो गया बी। अब हम रेट कांस्टेंट को डिफाइन करना चाहते हैं, रेट कांस्टेंट हमारा फर्स्ट था रेट लॉ एक्सप्रेशन, सेकेंड है रेट कांस्टेंट, ये के कहाँ से लाए, ये मैथ्स का रूल है जो प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट को अगर अलग करते हैं, जबकि हम वेरिएशन साइन को अलग करते हैं तो प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करते हैं, सो दिस इज कॉल्ड प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट एंड इन दिस केस दिस इज कॉल्ड रेट कांस्टेंट। इसका एक और नाम है स्पेसिफिक रिएक्शन रेट। अब अगर हम कंसंट्रेशन ऑफ ए इक्वल टू कंसंट्रेशन ऑफ बी इक्वल टू मान लीजिए वन यूनिट अगर हो तो हम लिख सकते हैं आर इक्वल टू आर आर इक्वल टू के। इसके आधार पर यू कैन डिफाइन रेट कांस्टेंट, इसी को हमको लैंग्वेज में बोल देना है, क्या बोलेंगे जो रेट ऑफ रिएक्शन इज इक्वल टू रेट कांस्टेंट इफ कंसंट्रेशन ऑफ ऑल रिएक्टेंट्स आर टेकन एज यूनिटी, रेट ऑफ रिएक्शन इज इक्वल टू रेट कांस्टेंट व्हेन कंसंट्रेशन ऑफ ऑल रिएक्टेंट्स आर टेकन एज यूनिटी, यूनिटी मीन्स वन मोल पर लीटर पर सेकेंड। अब ये तो हम जानते हैं अगर हम आर को लिख रहे हैं के कंसंट्रेशन ऑफ ए का पावर एक्स कंसंट्रेशन ऑफ बी का पावर वाई, तो एक्स को बोलते हैं ए को बोलते हैं जो कंसंट्रेशन ऑफ ए और एक्स है ऑर्डर विथ रिस्पेक्ट टू
एक्स को बोलते हैं एक्स को ऑर्डर विथ रेस्पेक्ट टू ए, ऑर्डर डब्ल्यू आर टी बोलते हैं विथ रिस्पेक्ट टू, ये कैलकुलस का टर्म है डब्ल्यू आर टी विथ रिस्पेक्ट टू। तो यहां पर एक्स हो गया है एक्स इक्वल टू ऑर्डर विथ रिस्पेक्ट टू ए, और वाई हो गया ऑर्डर विथ रिस्पेक्ट टू बी, ये हो गया ऑर्डर विथ रिस्पेक्ट टू बी। अगर दोनों को अगर हम सम कर दें एक्स प्लस वाई, इसको बोलेंगे ओवरऑल ऑर्डर, ओवरऑल ऑर्डर, या सिंपल में इसको आप ऑर्डर ऑफ रिएक्शन भी बोल सकते हैं, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन। तो अब हम ऑर्डर ऑफ रिएक्शन को डिफाइन करने जा रहे हैं। ये क्या है ऑर्डर ऑफ रिएक्शन? इज सम ऑफ पावर ऑफ एक्सपोनेंट ऑफ रेट ऑफ रिएक्शन व्हिच आर रेज्ड इन ऑर्डर टू राइट रेट लॉ एक्सप्रेशन, इन ऑर्डर टू राइट रेट लॉ एक्सप्रेशन। अगेन आई रिपीट वन टाइम दैट दिस इज 100% एक्सपेरिमेंटल, दिस इज 100% एक्सपेरिमेंटल। यहाँ पर ये जो पावर है ऐसा नहीं जो पावर हमको जो हम जो कोफिशिएंट दिया हुआ है इसका यूज करते हैं, ऐसा नहीं है, ये एक्सपेरिमेंट से निकाला हुआ है जिस तरह से इसे पहले बताए थे। तो ऑर्डर क्या हुआ? द सम ऑफ पावर ऑफ रिएक्टेंट व्हिच आर रेज्ड टू एक्सप्रेस रेट ऑफ रिएक्शन एज पर गिवन एक्सपेरिमेंट। नाउ नेक्स्ट टाइम आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन अबाउट द यूनिट ऑफ रेट ऑफ रिएक्शन, यूनिट ऑफ रिएक्शन यूनिट ऑफ के। वी हैव सीन दैट आर इक्वल टू के कंसंट्रेशन ऑफ ए टू द पावर एन, एन इज द ऑर्डर ऑफ रिएक्शन। अकॉर्डिंग टू दिस यू कैन राइट R equal to rate by concentration of A ka power n. तो R is rate of reaction, इसको बोलते हैं mole per liter per second, और A is mole पर लीटर टू द पावर एन, टू द पावर एन, सो इट बिकम्स मोल पर लीटर पावर वन माइनस एन पर सेकेंड। दिस इज द जनरल वे टू राइट द यूनिट ऑफ रेट कॉन्स्टेंट ऑफ एनी रिएक्शन। नाउ I am going to write the rate constant of first order reaction, second order reaction and zero order reaction. Zero order, zero order, second is first order, second order, तो जीरो ऑर्डर में क्या करेंगे? तो वैल्यू ऑफ n इक्वल टू जीरो पुट करेंगे, और फर्स्ट ऑर्डर में वैल्यू ऑफ n इक्वल टू वन पुट करेंगे, और सेकेंड ऑर्डर में
वैल्यू ऑफ एन इज इक्वल टू टू कर दी हो। तो ये क्या हो गया, ये हो गया यूनिट ऑफ के या। अब ये हो गया मोल पर लीटर 1-0 सेकेंड यूनिवर्स, तो 1 में 0 को माइनस कीजिएगा तो 1 ही तो होगा, ये हो गया मोल पर लीटर पर सेकेंड, ये हो गया 0 ऑर्डर के लिए यूनिट ऑफ रेट कांस्टेंट। अब देखिए आप फर्स्ट ऑर्डर वैल्यू ऑफ एन इज इक्वल टू 1 फुट करेंगे तो ये क्या हो गया मोल पर लीटर 1-1 सेकेंड इनवर्स, तो ये हो गया मोल पर लीटर 0 सेकेंड इनवर्स। एनी टर्न टू द पावर 0 क्या होता है पता है नहीं पता है, ये होता है 1, एनी टर्म टू द पावर 0 ये होता है 1, तो ये 1 हो गया, तो 1 × सेकेंड इनवर्स दिस इज सेकेंड इनवर्स। तो ये हो गया फर्स्ट ऑर्डर के लिए यूनिट ऑफ रेट कांस्टेंट। अब देखिए आप सेकेंड ऑर्डर के लिए यहाँ पर n इज इक्वल टू 2 पुट करेंगे तो ये हो गया मोल पर लीटर 1-2 सेकेंड इनवर्स, तो 1-2 इज -1 मोल पर लीटर -1 सेकेंड इनवर्स, ये हो गया मोल -1 लीटर -1 × -1 + 1 ये हो गया सेकेंड इनवर्स। इन दिस वे यू कैन राइट थर्ड ऑर्डर ऑल्सो, इफ यू राइट थर्ड ऑर्डर तब क्या करेंगे वैल्यू ऑफ एन इज इक्वल टू 3 करके पुट, तब ये होगा मोल पर लीटर 1-3 इक्वल टू -2 ये हो जाएगा सेकेंड इनवर्स, तो ये हो गया मोल -2 लीटर 2 सेकेंड इनवर्स। इन दिस वे यू कैन राइट द यूनिट ऑफ रेट कांस्टेंट ऑफ एनी रिएक्शन विदाउट एनी प्रॉब्लम। ओके चिल्ड्रेन, इन माय नेक्स्ट वीडियो आई विल स्टार्ट 0 ऑर्डर रिएक्शन। ओके, थैंक यू वेरी मच।